અને જો તમે ચેનલ ઉપર નવા હોય તો ચેનલ ને અચૂકથી તમારે સબસ્ક્રાઇબ કરી દેવાની છે કારણ કે આગળ આવનારી પરીક્ષાઓની અંદર તમને અમારી ચેનલ ખૂબ જ ફાયદાકારક રહેવાની છે હવે જોઈએ અભ્યાસ એમાં પ્રશ્ન છે કે પ્રશ્નો કે ઉત્તર दीजिए પ્રશ્ન 1 انسانને બાટને કા કે અર્થ હે انسانને બાટત હે લેકિન એ વો અર્થ ક્યા હે તો આપસે انسانને બાટને કા અર્થ હે સભી મનુષ્યકો સમાન દ્રષ્ટિ સે ન દેખના આજ ઉચ નીચ જાતિ પાતિ ગોરા કાળા आदि भेद कर लोगों में अलगाव की भावना पैदा कर दी गई है सभी मनुष्य के रक्त में एक जैसी लालिमा तथा उनमें एक जैसी भावनाओं की अनदेखी कर केवल उनके बाहरी स्वरूप पर ध्यान दिया जा रहा है इस प्रकार इंसान का बंटवारा किया गया है आगे बढ़िए बीजो प्रश्न के लोगों ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया लोगों ने मनुष्य को तो बांट ही लिया है लेकिन भगवान को भी बांट लिया है वो किस प्रकार बांटा है तो कुछ लोगों ने के भगवान मंदिर में है तो कुछ लोगों के भगवान मस्जिद में रहते हैं कुछ लोगों ने अपने भगवान के लिए गिरजाघर बना गए हैं एक ही भगवान को लोगों ने अलग अलग ढंग से देखा है वे उनकी अलग अलग तरीके से पूजा करते हैं इस तरह लोगों ने भगवान को भी बात लिया है आगर जाइए आगे से दीजो के चट्टानों की प्यास कैसे बुझाई जा सकती है चट्टान का अर्थ है वे लोग जो भेदभावों के जुल्म सहते सहते पत्थर जैसे कठोर हो गए हैं हमें उन लोगों के साथ समानता का व्यवहार करना है उन्हें भी अपनत्व का प्रदान करना है इस प्रकार प्यार का शीतल जल देकर चट्टानों की प्यास बुझाई जा सकती है और विद्यार्थी मित्रों बेचे के आ काव्य ने तुम्हारे तुम्हारा वर्क खंड में अंदर समूह में अंदर गान करना है आगे जाइए तो आगे आवे छे तीजो के निम्नलिखित काव्य पंक्ति का भावार्थ आपड़े स्पष्ट करवानो छे तो अभी राह तो शुरू हुई है मंजिल बैठी दूर है उज्याला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है एनो कि कहवा तो दुनिया में समानता की भावना फैलाने की अभी तो शुरुआत हुई है समानता का भाव पूरी तरह फैलने में अभी देर है उसके लिए अभी बहुत प्रयत्न करने पड़ेंगे बिजली की रोशनी अभी केवल महिलों और धनी लोगों के घर में ही है गरीबों के घर गर में अब भी दीपक ही जल रहा है अगर तो अयासुति जे हतु ए आपडो हतु अभ्यास नु सॉल्यूशन હવે આપણે જોઈએ એ છે આપડા સ્વાધ્યાય નું સોલ્યુશન તો છે એક પહેલો પ્રશ્ન કે ઉત્તર दीजिए માં પહેલો છે કે કવિતા કે અનુસાર અબતક કિન ચીજો કા બટવારા હો ચુકા હે તો કવિતા કે અનુસાર અબતક મંદિર મસ્જિદ ઓર ગિરજા ઘર આદી મે ભગવાન કો બાંટ લિયા હે ઓર इसके साथ साथ मनुष्य ने धरती और सागर को भी बांट लिया है कि किसकी मुस्कान को कोई रोध नहीं पाएगा तो मौसम की मुस्कान को यानी समानता की खुशी को कोई रोध नहीं पाएगा। आगर से तीजो कि हरी भरी धरती को कौन सी परिस्थितियां रेगिस्तान में बदल सकती है तो हरी भरी धरती को अगर प्यार का जल न मिले तो वह धरती रेगिस्तान में बदल सकती है चौथो उजाले को बंदी बनाने का क्या अर्थ है पेंद्र से उजाले को बंदी बनाने का अर्थ है कोई भी चीज को अपने अधिकार में रखता इसका मतलब है सुख समृद्धि और समानता अभी भी अमीरों के घर में ही दिखाई देती है वह गरीबों में गरीबों के घर गर तक नहीं पहुंची है आगे जाइए आगे से पांच पो कि यह कविता में हमें क्या संदेश मिलता है जो अपने संपूर्ण काव्य आप से अपना अभ्यास के अंदर

ऊपर गिरजागर घाटी चट्टान प्यासी बंदी मंजिल मुस्कान रेगिस्तान वितान और सागर जो अपना राइट आंसर है अगर अगर से अपूर्ण काव्य को पूर्ण कीजिए तो रात होने पर मैं निकलता सबको देता हूँ शीतलता मित्रों शुभ चंदा मामा तो अपने एनी काव्य आगे बढ़ावा है तो बढ़ता घटता है आकार मेरा बच्चों को बहलाना काम मेरा अगर मैं तारा का राजा हूं

તો ચેનલ ને પણ અચૂકથી સબસ્ક્રાઈબ કરીને તમારે જવાનું છે મળીશું આવનાર નેક્સ્ટ ઉપયોગી વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો ભારત માતા કી જય